अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिnas सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन व ला नौम लहु मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्ज़ من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يأتون شيء إلا بما شاء। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों, ये आप वीडियो देख रहे हैं कि इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अल्लाह ताला की कुदरत क्या है। अल्लाह ताला हर शे पर कादिर है। आप देख रहे हैं कि ये मिठू जो कि कुरान करीम की तिलावत कर रहा है, जो कि ख़ुद अपनी आप आँखों से देख रहे हैं। यह है अल्लाह ताला की कुदरत। अल्लाह ताला हर शे पर कादिर है। ये जानवर है, ये सही तरीके से बोल नहीं पाता, इनको सिखाया गया है कुछ इसी तरीके से, लेकिन फिर भी कितने अच्छे तरीके से ये कुरान करीम की ये तिलावत कर रहा है। ये एक अल्लाह ताला की कुदरत है। इनमें नसीहत हासिल करनी चाहिए, बुरे कामों से बचना चाहिए, अच्छे काम करने चाहिए। तो प्यारे भाइयों, इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और भी भाइयों का ईमान ताज़ा होगा, आपको सवाब मिलेगा। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो दुआए खैर में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।